एक फरिश्ता खो दिया। रानू ने मरकर भी अपने बच्चों को इंसानियत सिखा दी। रानू तो चली गई, पर उसकी कहानी अमर हो गई। अब उसके बच्चे साथ रहते थे, पर उनकी आंखों में हमेशा एक टीस रहती थी। अरे बिटिया की कसम, नेकी ही असली मरहम। माँ की कद्र तब मत करो जब वो कद्रदान ना रहे, तब करो जब उसकी बाहें तुम्हें थामने के लिए खुली हों। रानू को गुजरे कई दिन बीत चुके थे। जंगल फिर से हरा भरा होने लगा था, पर रानू के बच्चों के दिलों में जो वीराना छाया था, उसे कोई मौसम नहीं भर सकता था। भाई गोलू, इस घोंसले की एक एक तिनका हमें हमारी बुज़दिली याद दिलाता है। अम्मी ने हमें यहाँ से नहीं निकाला था, बल्कि हमने उन्हें अपने दिलों से निकाल दिया था। आज मेरे पास अनाज के पहाड़ हैं, पर अम्मी को खिलाने के लिए एक निवाला भी नहीं। ये दौलत मुझे काट खाने को दौड़ती है। तभी गुड़िया को घोंसले के एक कोने में कपड़े में लिपटा हुआ एक पुराना संदूक मिला। भैया देखो, अम्मी ने यहाँ कुछ छुपा कर रखा था। शायद ये उनकी आखिरी निशानी है। संदूक खुलता है, पर उसमें सोना चांदी नहीं, बल्कि सूखे हुए फूल और एक पुराना खत निकलता है। खत खोलते ही रानू की ममता भरी आवाज जैसे हवाओं में गूंजने लगी। मेरे बच्चों, जब तुम ये पढ़ोगे, मैं शायद बादलों के पार जा चुकी होंगी। मैंने तुम्हारे लिए कोई धन नहीं छोड़ा, पर इस जंगल के उस पार एक मुसाफिर खाना बनाने का सपना देखा था, जहाँ बूढ़े और बेसहारा परिंदे सम्मान से रह सकें। क्या तुम मेरी ये आखिरी आरज़ू पूरी करोगे? खत पढ़कर बच्चों का सीना गर्व और शर्म से भर गया। उन्होंने फैसला किया कि वो अपनी सारी दौलत अम्मी के सपने पर लुटा देंगे। गोलू, हम अपनी शानो शौकत छोड़कर अब दूसरों की सेवा करेंगे। यही अम्मी के प्रति हमारा सच्चा प्रायश्चित होगा। बच्चे कालू के पास पहुँचे, जो रानू की याद में गुमसुम बैठा था। कालू चचा, हमें रास्ता दिखाइए। हम अम्मी के नाम का आश्रम बनाना चाहते हैं। हमें अपनी गलतियों को सुधारना है। देर आए पर दुरुस्त आए बच्चों। रानू की आत्मा को सुकून तभी मिलेगा जब तुम किसी और माँ को सड़कों पर मरने से बचाओगे। काम आसान नहीं था। तेज धूप और कड़ाके की ठंड में कुकू, गोलू और गुड़िया खुद पत्थर और लकड़ियाँ ढो रहे थे। अम्मी ने हमें पालने के लिए इससे ज्यादा मेहनत की होगी। आज मुझे एहसास हो रहा है कि एक माँ का पसीना कितना कीमती होता है। जंगल की चालाक लोमड़ी और वो बाज रानू के बच्चों को सुधरते देख जल रहे थे।